Hello everyone, welcome to the session, and I am hoping that you are preparing well for the CAT. So today we are going to discuss CAT 2019 log topic. So total I think 4 questions. So without delay, let's start our discussion. So this is the first question. Let's read. Let's x and y be positive real numbers such that log x plus y to the base 5 plus log x minus to the base 5 equal to 3. Okay. Log y to the base minus log y 1 minus log 3, then x y equals to. So we have to find the value of x and y. कुछ नहीं है, basic है, बस solve करना है, जो expression दिया है, equation दिया है, solve करते हैं. So we have log x plus y to the base 5, log x minus y to the base 5 equal to 3. So can we write log 5? X plus y into x minus y, very basic. So we have x plus y into x minus y equal to 5 to the power cube, means 125. So we got one equation. Let's solve the other expression. So log 2 y by x, can we write this expression? Log y by x to the base 2, minus mein hai, so ye divide ho jayega, 1 minus log 3 to the base 2, dono base same hai, so isko hum idhar leke aate hain, log 2 y by x plus log 3 to the base 2 equal to 1. So can we write log 2 3y by x equal to 1? So 3y by x equal to 2 to the power 1. This is 2. So 3y by x equal to 2. We got 3y to the x. So can we write, take x equal to 3y by 2? One term mein leke aa gaye. Ab x ka value yahan put karte hain. 3y by 2 plus y into 3y by 2 minus y equal to 125. So y हम लोग common ले सकते हैं. So y square हो गया. 3 to 5 by 2 into 3 minus 2, 1, 1 by 2. Equal to 125. So ye katega 25 5. So we have y square equal to 25 into 4. So can we write y equal to 5 into 2 means 10. So we got the value of y. Put it the value of y here. So we got x equal to 3 into 10 by 2. So 15, the value of x is 15, and we have to find the value of x and y. So x and y equal to 15 into 10 equal to 150. That is option B. Very basic question, not difficult one. Should be round one question in exam scenario. Bas question nahi, jo expression diya tha, usko solve karna hai, aur jo ek formula hai log x to the a equal to b, so a x equal to a to the power b, both important formula hai ye, matlab isko hum aise likh sakte, ye a hoga, isko aise purate hue lekar aayega, to isko hum yahan se aise yaad rakhte hain. So x equal to a to the power b, very important formula, aur baad baki ye jo plus aur minus hai to basic hai. So I hope this is clear to you. Badhte hain second question pe. This is our second question, and we have to find root. Matlab x ka value ko find out karna hai. Real root of the equation. Itna so x ka value find out karna hai. So 2 6x plus 2 3x plus 2 minus 21 equal to 0. तो देखो यहाँ 2 to the power 3x है, 2 का power 6x है, ये कुछ समझ में आ रहा है, ये क्यों ऐसे दिया हुआ है,
इक्वेशन ये ऐसे इसलिए दिया हुआ है कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, टू टू द पावर थ्री एक्स का होल स्क्वायर, टू टू द पावर थ्री एक्स इंटू, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टू का पावर थ्री एक्स इंटू टू का स्क्वायर। ये बेस सेम है तो ये पावर ऐड होता है, तो इसको हम ब्रेक किए, -21 = 0। सो यहाँ पे देखो, टू टू द पावर थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस टू टू द पावर थ्री एक्स इंटू टू का स्क्वायर -21। सो लेट टू का पावर थ्री एक्स इक्वल टू ए क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा, ए स्क्वायर -4a - 21 = 0। ए स्क्वायर -7a + 3a - 21 = 0। सो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, a-7 और a+3 से a = 7 और a = -3, यही होगा ना, 7a - 7 + a - 7, हाँ a = 7। और सो वी हैव 2 का पावर 3x = 7 और हो गया 2 का पावर 3x = -3। अब देखो हमको x का वैल्यू फाइंड आउट करना है, सो अब तो कुछ है नहीं, बेस तो डिफरेंट है, तो हम यहाँ पे लॉग लेना पड़ेगा। सो लॉग 2 का पावर 3x = log 7। अब यहाँ पे देखो ये है माइनस में 3, सो लॉग अगर हम यहाँ पे लेंगे तो लॉग में -3 सेटिस्फाई नहीं करेगा। हम लोग पता है ना कि लॉग b to the base a, b should be greater than 0, a should be greater than 0 और a not equal to 1। सो यहाँ पे तो ये माइनस है, ग्रेटर देन जीरो है नहीं, तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा। सो ये नल ये हो गया, मतलब खत्म हो गया वो। अब मुझे इसको सॉल्व करना है, तो देखो लॉग यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं लॉग, ये पावर में है, इसको मल्टीपल हम लेके आ सकते हैं, log 3x log 2 = log 7। तो 3x = log 7 by log 2, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं log 7 to the base 2। x = 1/3 log 2 to the base 7, x का वैल्यू आ गया। ऑप्शन देखते हैं, log 2 7 2 7 पावर 2, ओके ये नहीं, अच्छा ये होगा ना, ये 1/3 है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, log 2 7 का 1/3 पावर में। सो ऑप्शन सी इज आवर राइट आंसर। आई होप दिस इज क्लियर टू यू, एंड दिस इज क्लियर टू यू देन प्लीज डू सब्सक्राइब द चैनल गाइज, कुछ दो मोटिवेशन। ओके, सो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन, ए इज अ रियल नंबर देन द रूट ऑफ इक्वेशन इतना ही जीरो आर रियल एंड डिस्टिंक्ट इफ एंड ओनली इफ। ओके, अब देखो यहाँ पे क्वाड्रेटिक का भी थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट आ गया है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, ये जो रियल एंड डिस्टिंक्ट है ना, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का कॉन्सेप्ट है। मैं एक बेसिक बता देता हूँ कि जब भी कोई इक्वेशन का रूट रियल एंड डिस्टिंक्ट हो, तो जो डी है ना वो ग्रेटर देन जीरो होता है, इक्वल हो रियल और इक्वल, सो डी इक्वल टू जीरो होता है, और ये इमेजिनरी और डिस्टिंक्ट हो तो डी लेस देन जीरो होता है। आई होप आपको ये पता होगा, अगर आपने क्वाड्रेटिक नहीं किया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जब आप क्वाड्रेटिक करोगे आपको समझ में आ जाएगा। सो यहाँ पे क्या बोला है कि रियल एंड डिस्टिंक्ट है, सो डी ग्रेटर देन जीरो रियल एंड डिस्टिंक्ट के लिए, सो डी ग्रेटर देन जीरो। डी क्या होता है, डिस्क्रिमिनेंट मीन्स b²-4ac > 0। देखो b क्या होगा, यहाँ पे देखो इसका एक मैं जनरल इक्वेशन, a² + bx + c = 0, ये जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्म ये होता है। तो देखो b यहाँ पे है, b यहाँ पे होगा, सो -4 का स्क्वायर -4 * a क्या है 1, c क्या है -log a to the base 2, ये होगा ग्रेटर देन जीरो, सी होगा 16 + 4 log
ए टू द बेस 2 ग्रेटर देन 0, सो 4 लॉग 2 ए ग्रेटर देन -16, सो ये 4 4 कैंसिल होगा, 4 4 जस्ट 16, सो वी गॉट लॉग 2 ए ग्रेटर देन -4, सो ए इक्वल टू ग्रेटर देन 2 टू द पावर -4, सेम उड़ाने वाला प्रॉपर्टी, मतलब ये वाला प्रॉपर्टी, ए इक्वल टू बी, सो इज इक्वल टू ए टू द पावर बी, ये वाला ऐसे, सो ए ग्रेटर देन 2 टू द पावर -4, सो ए ग्रेटर देन 1 बाई 2 टू द पावर 4 मीन्स ए ग्रेटर देन 1 बाई 16, कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, सो सी, सो इसका भी आंसर सी ही है। ओके, सो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा, ये एक बेसिक समझना था कि जो डी है वो ग्रेटर देन 0 है, मतलब ये समझो ये लॉग का क्वेश्चन ना होके क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन हो गया है, बस यहाँ पे एक लॉग दे दिया है, इसीलिए लॉग और क्वाड्रेटिक दोनों, एज्यूम कर लो कि लॉग और क्वाड्रेटिक दोनों का मिक्सचर है ये क्वेश्चन। तो आई होप दिस इज क्लियर टू यू, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दिस वन फोर्थ लास्ट क्वेश्चन है ये। अब देखो इसका मैं दो अप्रोच बताऊंगा, एक सी जो रियल नंबर देन इतना ही जो रियल नंबर इफ एंड ओनली, इसका मैं दो अप्रोच बताऊंगा, एक जो बेसिक अप्रोच होता है जो हम कन्वेंशनल जो बोल सकते हैं, और एक हम ऑप्शन का यूज करेंगे। सो पहले मैं ऑप्शन वाला बताता हूँ, फिर हम नॉर्मल वे से सॉल्व करेंगे। अब देखो ऑप्शन का यूज करना इस टाइप के क्वेश्चन में वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जब भी कभी भी मतलब जैसे इनइक्वालिटी या फिर ऐसे टाइप के ऑप्शन दिए रहे ना, वहां पे हमेशा ट्राई करना कि ऑप्शन का यूज करूं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ऑप्शन का यूज करते हैं हम लोग। अब देखो हमको पता है कि जो लॉग है, जैसे लॉग बी टू द, हमको पता है कि बी ग्रेटर देन 0 होना चाहिए, सो ये जो टर्म है वो ग्रेटर देन 0 होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे ये ऑप्शन को ऑब्जर्व करते हैं, -3 से 3 के बीच में है, 1 से 2 के बीच में है, 1 से 3 के, -1 से 3 के बीच में है। ओके, सो यहाँ पे देखो हमको जैसे यहाँ पे अगर मैं लेट्स अज्यूम कि -1 अगर वैल्यू पुट किया, सो अगर ये सेटिस्फाई कर दिया, अगर ये सेटिस्फाई कर गया मतलब मेरा ये ऑप्शन इलिमिनेट हो जाएगा और ये भी ऑप्शन इलिमिनेट हो जाएगा, बचेगा मेरा ए और डी, तो इसको हम पुट करते हैं, सो वी हैव लॉग ई -1, सो -4 -1/3, तो ये हो गया -5/3। अब देखो लॉग -5/3 ई, सो -5/3 तो नहीं सेटिस्फाई करेगा लॉग का, इट मींस क्योंकि ये देखो बी ग्रेटर देन 0 होना चाहिए, ये तो नेगेटिव में है, सो इट मींस मेरा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए रूल आउट हो गया और ऑप्शन डी रूल आउट हो गया, ठीक। अब बचा ऑप्शन बी और ऑप्शन सी। अब देखो यहाँ पे 1 और ये 2 के बीच में है, 1 और 3 के बीच में है, सो अब हम यहाँ पे कौन सा वैल्यू लें कि एक ऑप्शन को हम एलिमिनेट कर दें, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे 3 ले लिया, अगर वो सेटिस्फाई कर गया इट मीन्स ये मेरा ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, अगर 3 सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो ये मेरा ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, तो यहाँ पे हम 3 एज्यूम करके देखते हैं, सो 3 एज्यूम किया लॉग 4 × 3 = -9/3, सो ये कितना हो जाएगा 3/3 1, लॉग ये 1 हो गया मतलब ये सेटिस्फाई कर रहा है, तो मेरा 3 जो वैल्यू है वो सेटिस्फाई कर रहा है, इट मींस हमारा ऑप्शन कौन सा होगा, सी वाला, ये रूल आउट हो जाएगा क्योंकि 3 सेटिस्फाई कर रहा है और यहाँ पे 2 ही दिया हुआ है वैल्यू मैक्सिमम, बट 3 भी वैल्यू सेटिस्फाई कर रहा है, इट मींस ऑप्शन सी इज आवर राइट आंसर। अब इसको हम नॉर्मल कन्वेंशनल अप्रोच से सॉल्व करते हैं। अब देखो क्या है कि रूट का सबसे मिनिमम वैल्यू क्या हो सकता है, 0, रूट का वैल्यू नेगेटिव तो हो नहीं सकता, 0 या 0 से ग्रेटर, सो कैन वी राइट, एक सेकेंड, लॉग रूट अंडर लॉग ई 4x - x²/3 ये ग्रेटर देन 0 होगा। आई होप दिस इज क्लियर टू यू, वी नो कि लॉग का वैल्यू 0 या 0 से बड़ा होगा, लेस नहीं हो सकता, सो ये इसको हम स्क्वायर कर दिए, यहाँ पे क्या होगा लॉग ई 4x - x²/3 ग्रेटर देन इक्वल टू 0। अब देखो यहाँ से ई इलिमिनेट किया ना, सो देखो क्या हो गया कि लॉग, अगर मैंने एक सेकेंड,
हम यहाँ पे वो उड़ाने वाला प्रॉपर्टी लगाते हैं, कैन वी राइट 4x-x² बाई 3 ग्रेटर देन e to the power 0। e to the power 0 क्या होता है? 1। सो वी हैव 4x-x² बाई 3 ग्रेटर देन 1। ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं इसको 3 से। 4x-x² ग्रेटर देन इक्वल टू 3। अब माइनस में है यहाँ पे जो लीडिंग कोफिशियंट है माइनस में, सो माइनस से हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। x²-4x < =-3। नेगेटिव से मल्टीप्लाई करने पे इनइक्वालिटी का साइन चेंज होता है। आई होप दिस थिंग्स यू नो। तो x²-4x + 3 < =0। क्वाड्रेटिक को सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, x²-3x - x + 3 < =0। सो x-3 और ये हो गया x-1 < 0। नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करते हैं, 3 1 पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव, ये मेरा एक्सप्रेशन क्या है, <0 मतलब नेगेटिव, तो ये वाला होना। सो x = कितना होगा, x = 1 > 1 और <0 = 3 = में है। सो देखो ये मेरा हो गया ऑप्शन सी, ये बेसिक अप्रोच से हो गया। ये इतना सारा प्रोसेस करना पड़ेगा मुझे तब जाके आंसर निकलेगा। बट अगर हम ऑप्शन से चेक किए, बस मुझे दो वैल्यू चेक करना था, -3 या भाई सॉरी -1 और -1 और 3। अब देखो प्रॉब्लम ये है कि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि -1 रखूं या 3 रखूं। तो देखो जब आप इस टाइप के क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे ना, आपको ऑटोमेटिकली क्लिक होगा कि हाँ कौन से वैल्यू से कितने मैक्सिमम ऑप्शन को मैं इलिमिनेट कर सकता हूँ। मेरा मेरा मेन एम यहाँ पे यही होता है कि मैं कौन सा वैल्यू लू सो डेट कि मैं मैक्सिमम ऑप्शन को इलिमिनेट कर दू। तो यहाँ पे देखो -1 भी है, यहाँ पे भी -1 है, पुट करते -1। तो अगर -1 सेटिस्फाई कर जाता तो मतलब ये ऑप्शन मेरा खत्म, ये ऑप्शन खत्म, तो बचता दो ऑप्शन। अब देखो यहाँ पे -1 से 3 के बीच में था या -3 से, तो यहाँ पे मैं -3 या -2 पुट कर देता और चेक करने के लिए। अगर -2 -3 सेटिस्फाई करता तो ये मेरा ऑप्शन खत्म हो जाता, बचता मेरा ये ऑप्शन। ठीक है, तो इस वे से हम लोग ऑप्शन को चेक करते हैं, इनइक्वालिटी वाला ऑप्शन जब भी रहे तो। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो गाइज, एंड इफ यू लाइक द वीडियो देन प्लीज डू सब्सक्राइब द चैनल एंड शेयर विथ योर फ्रेंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 2020 लॉग के सॉल्यूशन के साथ। सो बाय बाय, टेक केयर एंड हैप्पी लर्निंग।